खांसी को दूर करने का घरेलू उपाय। खांसी को दूर करने के लिए हमें अमरूद के कच्चे पत्ते 10 से 11 पत्ते लेकर उसे थोड़ा कूट कर और उसमें 5 से 7 काली मिर्च मिलाकर अगर हम 1 लीटर गर्म पानी में उबालते हैं, उबालते उबालते वो आधा रह जाए, उससे छानकर हम गुनगुने तरीके से अगर लेते हैं 2 बार, तो हम पाते हैं कि हमारी पुरानी से पुरानी खांसी में भी हमें फायदा मिलता है।